सब्सक्राइब करें मेरे चैनल आरएस टेक राज को और प्रेस करें घंटे का बटन सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। हे गाइस, वेलकम टू आरएस टेक राज। मैं राज आपसे बात करने वाला हूँ रैम अपग्रेडेशन की। जी हाँ, अभी मेरा लैपटॉप है G50 G70 और G7 जो 50 G80 है। ये दो मॉडल लेनोवो के लैपटॉप्स को सपोर्ट करता है। अभी ये जो लैपटॉप मेरा ओल्ड लैपटॉप है जिसकी जो रैम मेज़रमेंट है वो है 4GB, ठीक है। i3 प्रोसेसर पे ये चलता है और जो न्यू अपग्रेडेशन इसमें मैं डाल रहा हूँ वो रैम एक अपग्रेड कर रहा हूँ। तो रैम को कैसे इंसर्ट करते हैं, कौन सा रैम आपको चूज़ करना है, तो इसकी लो वोल्टेज वाली रैम इसमें लगती है जो G50 G70 और G50 G80 मॉडल्स होते हैं लेनोवो के। तो मैंने ये किंगस्टन का मंगाया है अमेजन से। ये मुझे पड़ा है अप्रॉक्स 4384 का। इसमें 8GB इसलिए अपग्रेड करना है कि बिकॉज जो 4GB रैम है DDR3 का और 8GB है उसमें उसकी प्राइस में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ऑफकोर्स आप 4GB ना अपग्रेड करके 8GB करें, बिकॉज जब आप विंडो 10 और हायर विंडोज़ को यूज़ करते हैं तो उसकी जो मेमोरी यूजेज होती है वो ज़्यादा होती है। इसके पैकेट पे देखें तो आपको लिखा मिलेगा 100% कंपेटेबिलिटी, देन किंगस्टन की तरफ से है ये, और लेनोवो मेमोरी अपग्रेड परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज्ड। ओके, तो लेनोवो के लिए स्पेशली मेडेड है ये किंगस्टन की तरफ से। शिप किया हुआ है ये कर्नाटका से और असेंबल्ड किया हुआ है ये चाइना में, आप देख सकते हैं। तो इसको ओपन कर लेते हैं और मैं इंसर्ट करके इसको दिखाऊंगा कि कैसे ये कंपैटिबल है इस डिवाइस में या नहीं है। और इंसर्ट करने के बाद मैं अपनी व्यू बताऊंगा कि मेरी लैपटॉप में ऑफकोर्स जो इंक्रीमेंट होगा परफॉर्मेंस का वो ऑफकोर्स होगा, बिकॉज रैम इंक्रीज हो रही है आपकी 8GB, तो ऑफकोर्स परफॉर्मेंस इंक्रीज होगा। बट अगर आप लैपटॉप में लैपटॉप का जो है साटा जो हार्ड डिस्क है, अगर ये सॉलिड स्टेट ड्राइव चेंज करते हैं तो लैपटॉप का आपका परफॉर्मेंस 5 टाइम्स इंक्रीज हो जाता है। बिकॉज ये जो है HDD है, हार्ड डिस्क है, साटा हार्ड डिस्क है, तो इसकी स्पीड जो नॉर्मल ये रोटेटिंग डिस्क होते हैं तो इसकी स्पीड उसकी तुलना में जो होती है वो बहुत कम होती है। सॉलिड स्टेट ड्राइव एज ए चिप पे काम करता है, तो सॉलिड स्टेट ड्राइव इससे 4 to 5 टाइम्स ज़्यादा फास्टर होता है। तो रैम अपग्रेडेशन से उतनी फास्ट आपकी जो परफॉर्मेंस है नहीं बढ़ेगी जितनी फास्ट अगर आप SSD अपग्रेड करते हैं तो होती है। ये बहुत कॉस्टली आता है, आप चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं, इसीलिए जो SSD वाले लैपटॉप्स होते हैं वो महंगे आते हैं। एक चीज़ और, अगर आप लैपटॉप ओपन करें अपना तो कभी भी यहाँ जो स्क्रू है, अगर आपका लैपटॉप वारंटी पीरियड में है तो यहाँ वाले स्क्रू को छेड़छाड़ नहीं करें, बिकॉज ये जो लेनोवो का सील है ये वारंटी सील है आपकी। नेक्स्ट, एक रैम जो 2 पोर्ट्स इसमें दिए हुए हैं, एक रैम इधर लगा हुआ है 4GB का जो कंपनी की तरफ से, इधर हम अपनी 8GB की रैम इंसर्ट करेंगे और परफॉर्मेंस देखेंगे कि कैसे इंक्रीज कर रही है। तो हमने रैम को यहाँ निकाल लिया है, आप रैम देख सकते हैं। सिंपल ये जो है अपनी 1.35 या 1.35 वोल्टेज पे ये वर्क करता है, लो वोल्टेज पे वर्क करता है। जो पुराने मॉडल्स हैं और जो थर्ड और फोर्थ जनरेशन है, 5th जनरेशन में जो हाई DDR4 रैम्स यूज़ किए जाते हैं। तो आप इस रैम को इंसर्ट कैसे करना है, एक रैम आपका ऐसे इंसर्ट है, इस रैम को जेंटली आप पहले स्लॉट में डालें, स्लॉट में इंसर्ट करने के बाद देखें प्रॉपर ये इंसर्ट हो जाए, फिर जेंटली इसे नीचे की तरफ पुश कर दें। ये आपका रैम फिट हो गया। अगर इसे निकालना है तो सिंपली इस दोनों साइड के जो हुक हैं उसको आप स्ट्रेच करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा, फिर रैम को आप इजीली निकाल सकते हैं। तो इसमें एक बार फिट कर लें और देख लें कि ये अच्छे से इसके अंदर इंसर्ट हो गया है, पूरा अंदर जा चुका है। फिर जेंटली इसे नीचे प्रेस कर दें। ये आपका रैम अपग्रेड हो गया 8GB। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल नोटिफिकेशन आएगा साइड में, उस बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि कोई भी अगर अगली वीडियो बनती है तो उसका अपडेट आपको मिल जाए।
फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नए टेक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।